नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में आपको कुछ इम्पोर्टेंट बातें बताऊंगा जो आप टाइपिंग करते समय गलतियां करते हैं और उनको आप छोड़ के उन गलतियों को आप इग्नोर करके आप एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं। शायद आपको इन गलतियों के बारे में पता नहीं होगा और पता है तो बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले बात आती है टाइपिंग करते समय क्या गलतियां करते हो और कैसे गलतियों के अंक काटे जाते हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दूंगा। सेकंड क्वेश्चन है आप कैसे इन गलतियों से बचें और कैसे 95% से ज्यादा शुद्धता रखें। तो ये जो फॉर्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो एसएससी, सीआरपीएफ और ऑल सेंट्रल डिपार्टमेंट एंड सम स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इस रूल को यूज करते हैं और हाई कोर्ट भी इस रूल को यूज करती है। तो अब बात करते हैं गलतियों की। तीन तरह की गलतियां टाइपिंग करते टाइम होती है। एक तो होती है हाल्फ मिस्टेक, एक होती है फुल मिस्टेक और एक होती है पेनल्टी। तो हाल्फ मिस्टेक के अंदर आती है स्पेसिंग एरर। स्पेसिंग एरर में ये होता है कि दो शब्दों के बीच में आपको स्पेस देना रहता है, तो आपने वहां पर स्पेस नहीं दिया, जहां स्पेस देना था वहां स्पेस नहीं लगाया। वो एक तरह की गलती है। जैसे आई होप, इसके अंदर स्पेस लगना था पर इसके अंदर स्पेस नहीं लगाया, तो ये गलती हो गई, एक गलती। पर ये हाफ मिस्टेक हुई। इस तरह से स्पेलिंग मिस्टेक, आपको टाइप करना था SPELLING पर आपने टाइप किया SEPLINGS। इससे क्या हुआ, ये स्पेलिंग एरर हुई और ये हाल्फ मिस्टेक हुई, ये पूरी गलती नहीं हुई। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, आपको जैसे फर्स्ट वर्ड आपको कैपिटल करना था पर आपने स्मॉल ही रखा, वो हाल्फ मिस्टेक के अंदर आएगी। अब सेकंड बात आती है फुल मिस्टेक। फुल मिस्टेक के अंदर क्या होता है, पैसेज जो आप टाइप कर रहे हो उस पैसेज के अंदर आप कोई वर्ड छोड़ देते हो, उसको बोलते हैं फुल मिस्टेक। एक इस तरह से फुल मिस्टेक हो सकती है। सेकंड है पैसेज के अंदर जो वर्ड है ही नहीं और वो आपने अपने से ही, अपनी तरफ से ही वो वर्ड ऐड कर दिया, वो भी एक तरह की गलती है, उसको बोलते हैं फुल मिस्टेक। और थर्ड है सब्स्टिट्यूशन बाय ए रॉन्ग वर्ड फिगर। अब जो जो अपन शब्द टाइप कर रहे हैं उस शब्द के अंदर ही अपन गलत वर्ड अपन ने जोड़ दिया, तो वो उस टाइप की मिस्टेक को बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन बाय रॉन्ग वर्ड, गलत शब्द जोड़ देना। अब बात आती है थर्ड मिस्टेक की। थर्ड मिस्टेक है पेनल्टीज। पेनल्टीज का और ये पेनल्टीज है ना बहुत भारी पड़ती है और इससे एक्यूरेसी एकदम डाउन हो जाती है। फुल मिस्टेक और पेनल्टीज टाइपिंग करते समय बहुत ज्यादा आपको घाटा दे सकती है। तो आपका लॉस सबसे ज्यादा फुल मिस्टेक और पेनल्टीज ही करवाएगी। अब बात करते हैं ये क्या चीज होती है। अब जैसे ये वर्ड था, ये तो राइट वर्ड है, इंटेलेक्चुअल। तो इस वर्ड के अंदर जो ये वर्ड है, इस वर्ड के अंदर जो लेटर थे ही नहीं वो अपन ने अपनी तरफ से ऐड कर दिए। इस तरह की जो मिस्टेक आती है उसको बोलते हैं पेनल्टीज। मतलब जो वर्ड था ये 10 लेटर का वर्ड है पर आपने इसको 15 लेटर का बना दिया, तो वो पेनल्टीज के अंदर आएगी। अब ये कैलकुलेट कैसे होता है, एक वर्ड आपके 5 के स्ट्रोक के इक्वल होगा, सबसे पहली बात तो ये। और कैलकुलेट कैसे होती है गलतियां, ग्रोस मिस्टेक कैलकुलेट होती है। फुल मिस्टेक तो टोटल फुल मिस्टेक आ जाएगा, फिर प्लस का साइन आएगा। हाफ मिस्टेक आपकी आधी हो जाएगी डिवाइडेड बाय 2, प्लस पेनल्टी इसके प्लस में हो जाएगी। तो
इसका मतलब ये हुआ फुल मिस्टेक और पेनल्टीज आपकी डायरेक्टली जो आप गलत कर रहे हो उसी तरह से आपकी डायरेक्टली ऐड हो जाएगी, पर जो हाल्फ मिस्टेक है वो आधी करके आपकी इस फॉर्मूले में ऐड होगी। इस तरह से एरर हिंट, जो एरर हिंट का मतलब क्या होता है, जो आपने ग्रोस मिस्टेक करी उसका 5 गुना हो जाएगा। गलतियां जो 5 गुना करके काटी जाएगी, ये जो गलतियां हैं इनका 5 गुना होगा। 5 गुना होके आपने कितना टाइप किया है, पूरा टाइप कितना किया है, ग्रोस डिप्रेशन। इस ग्रोस डिप्रेशन में से एरर हिट माइनस हो जाएंगे। एरर हिट माइनस होंगे तो आपकी जो नेट डिप्रेशन रहेगा वो मतलब आपने कुल मिला के इतना की डिप्रेशन आपने टाइप किया है। अब बात आती है एक्यूरेसी की। आपकी एक्यूरेसी कैसे निकलेगी? आपकी एक्यूरेसी ऐसी निकलेगी, आपने नेट डिप्रेशन कितना किया, गलतियां काट के कितना किया और गलतियों सहित कितना किया डिवाइडेड बाय गलतियों सहित इनटू 100, ये आपकी एक्यूरेसी होगी। और गलतियां काट के आपकी स्पीड कितनी आ रही है, वो नेट डिप्रेशन डिवाइडेड बाय 5 ब्रैकेट के अंदर है ये, और डिवाइडेड बाय ड्यूरेशन इन मिनट, मतलब जितने मिनट का टेस्ट होगा उतने मिनट की ये स्पीड टेस्ट बता देंगे। जैसे 10 मिनट का है तो ड्यूरेशन 10 मिनट डल जाएगी यहाँ पर बिना गलतियों काटे। मतलब आपने आपकी गलतियां काटी नहीं गई है, बस आपके वर्ड पर मिनट कैलकुलेट करे हैं। तो ग्रोथ डिप्रेशन डिवाइडेड बाय 5 ब्रैकेट के अंदर है, डिवाइडेड बाय ड्यूरेशन इन मिनट। तो इस तरह से आपकी ग्रोथ स्पीड कैलकुलेट होगी। पर आपको ग्रोथ स्पीड से कोई मतलब नहीं है, आपको नेट स्पीड से मतलब रखना है। आपको नेट स्पीड आपकी अच्छी रखनी है। और WPM का मतलब है वर्ड पर मिनट, और ये तो आपको बता दिया है मैंने। और अब बात आती है आप इन गलतियों को इग्नोर कैसे करें। आपको इनको इग्नोर करने के लिए आपको हो सके जब तक आपको वर्ड एक्स्ट्रा टाइप नहीं करना है। आपको एक्स्ट्रा कोई भी वर्ड अपनी तरफ से टाइप नहीं करना। जो पैराग्राफ के अंदर है उसी को टाइप करने की कोशिश करें। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है। आपकी हाल्फ मिस्टेक हो रही है कोई दिक्कत नहीं है, हाल्फ मिस्टेक होए हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पर आपकी फुल मिस्टेक और आपकी पेनल्टीज, ये इस तरह की गलतियां आपसे नहीं होनी चाहिए। अगर आप ये दो चीज सुधार लेते हो तो आपकी एक्यूरेसी 95 अबव रहेगी। और प्लीज कृपया करके आप इन बातों के ऊपर थोड़ा गौर करें और अपनी स्पीड के ऊपर थोड़ा स्पीड दिक्कत नहीं है, आपकी एक्यूरेसी आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो आप एक्यूरेसी के ऊपर अच्छे से काम करें। आप एक्स्ट्रा जो पैराग्राफ आप पैराग्राफ जो कर रहे हो उस पैराग्राफ के अंदर आप अपनी तरफ से कोई भी वर्ड टाइप ना करें, और जो वर्ड टाइप कर रहे हो उसके अंदर एक्स्ट्रा की स्ट्रोक ना लगाएं, वो पेनल्टीज होती है। इस तरह से आप इन दो बातों का ध्यान रखें। और हाल्फ मिस्टेक आप, जैसे 10 मिनट का टेस्ट है, आप हाल्फ मिस्टेक केवल 20 करिए, आपकी जो एक्यूरेसी रहेगी वो 95 से 97 के बीच में रहेगी। तो आप इस तरह से अपनी तैयारी करें और थोड़ा सा ध्यान रखें। आप ये सब स्पीड और एक्यूरेसी आप मेंटेन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट के अंदर जरूर बताइए।